5 अमेजिंग फैक्ट्स अबाउट एनिमल्स एंड बर्ड्स। फैक्ट नंबर 1, चींटियां कभी नहीं सोती और चींटियां के पास फेफड़ा नहीं होते हैं। फैक्ट नंबर 2, एक ऑक्टोपस ही ऐसा प्राणी है जिसमें 3 दिल, 9 दिमाग और नीला रक्त होता है। फैक्ट नंबर 3, हमिंगबर्ड दुनिया का एकमात्र ऐसा पक्षी है जो आगे और पीछे दोनों तरफ से उड़ सकता है। फैक्ट नंबर 4, पैदा हुए नए पांडा का वजन के एक चाय के कप से भी कम होता है, लेकिन बड़ा होने पर इसका वजन 70 से 100 किलोग्राम हो जाता है। फैक्ट नंबर 5, एक ऊंट मात्र 13 मिनट में 113 लीटर 30 गैलन पानी पी सकते हैं। ये बिना पानी पिए एक हफ्ते से भी ज्यादा रह सकते हैं।